Assalamu alaikum and welcome to your show. Main hu aapka host Hassan Shehriyar Yasin. Kehte hain ki kuch log hote hain star and kuch log hote hain star makers. Par kabhi kabhi inki jodi itni achhi hoti hai ki not one, not two, magar teen achhi movies nikal sakti hain. Aur mere khayal se abhi teesri nikalne wali jo hai, it's going to be a hat trick. It looks good, it looks exciting, it looks colorful. Magar ye kyun ek dusre ke sath baar baar kaam kar rahe hain? इनकी कितनी अच्छी दोस्ती है, ये दूसरी मूवीज के बारे में क्या क्या सोचते हैं, ये सब कुछ पता करने के लिए मैंने इन दोनों को आज बुलाया हुआ है. द स्टार एंड द डायरेक्टर मिलने के लिए तैयार हैं. दे आर राइट हियर ऑन टेलीनॉर प्रेजेंट्स टुनाइट विद HSY. Welcome back after the break. So, baat ho rahi thi stars ki with talent. Bahut se kam stars hain aajkal jinke paas na sirf talent ho, magar teen talent ho. Unko triple threat kaha jata hai puri duniya mein. Superstar, fantastic, amazing, Mehwish Hayat. Welcome back on the show, yaar. Yes, I'm glad I'm back here. Which season is it? Ye panchwa hai. MashaAllah. So I came to your show on the second or third? Second tha, I think. Yeah. Haan, second tha. Second mein aur is season mein bahut farak hai. तब स्टार इन द मेकिंग थी, अब तुम स्टार हो. मगर उससे पहले कि तुम्हारे स्टारडम के बारे में बात करें, मैं पूछना चाहूंगा तुम्हारी नई जो हर जगह मैं देख रहा हूँ, इस वाली सिंगिंग. यू आर अ सिंगर. व्हेन डिड यू नो कि तुम गाना चाहती हो? आई न्यू इट फ्रॉम द बिगिनिंग एक्चुअली. माय ब्रदर एंड माय सिस्टर बोथ आर म्यूजिशियंस एंड सिंगर्स एंड देव बीन टीचिंग मी. मेरे भाई का स्टूडियो घर में ही था, तो वी वुड एक्चुअली इन आवर फ्री टाइम वी वुड सिट डाउन एंड सिंग सॉन्ग्स, डू कवर्स. He would play guitar and all of that. So tha, and I had been singing some tracks for dramas and shows and stuff, but I was not out there because I was focusing more on acting. Phir there came a time when I had done quite a few films and I was like, okay, now it is time to, you know, concentrate on acting as well, because that is something that I could not give time to. So when I did that, and luckily I got Coke Studio, it just fell on my lap, and I didn't look back after that. Then I was doing concerts. I did my US tour last year. I'm going again this year. And amazing response, great feedback. And I think there's a we need more female singers. Hum artists hain, art ki forms hain. It is all interconnected. Bilkul. And you can't just have one and let all the others, you know, be. Because mere khayal mein zindagi ek hi dafa milti hai, to kyun na aap sare jo gifts hain jo aapko Allah ne diye hain, why can't you explore them? Why can't you live them? I want to live them. You did live them, but tumne ek ko chhod diya recently, television chhod diya, aur tumne kaha ki main television isse chhod rahi hu ki mujhe kuch logon se kaam karna shayad pasand nahi aaya. I don't know the exact quote kya tha, magar you left television. Kyun? I left television because mujhe laga ki aapki jitni mehnat hoti hai drama mein utna aapko credit nahi milta, although our dramas are huge. They've always been. Aur jo drama ki audience hai, you cannot deny that. तो मैंने छोड़ा था कुछ टाइम के लिए, बट मैंने ये नहीं कहा था कि मैं नहीं करूँगी. मैंने 2016 में एक ड्रामा किया और वो इसीलिए किया बिकॉज माई फॉलोअर्स, माई फैंस फ्रॉम टी वी वॉन्टेड टू सी मी ऑन स्क्रीन. तो खैर मैंने वो ड्रामा किया एंड आई गॉट ग्रेट फीडबैक. मुझे बहुत ज़्यादा फॉलोइंग मिली उससे दोबारा. आई रीगेन दैम बिकॉज क्योंकि मैं फिल्म कर रही थी तो लोगों को लगा कि बहुत ग्लैमराइज कैरेक्टर्स करती हूँ. वहाँ मुझे मार्जिन मिला कि आई कुड रिमाइंड देम ऑफ माय एक्टिंग कैपेबिलिटीज. और जब उन्होंने वो देखा एंड दे वर लाइक वाओ, आई मेड सो मेनी न्यू फैंस एज वेल. तो ऐसा नहीं है मैं ड्रामा नहीं करूंगी, बिल्कुल करूंगी, बट इट हैज टू बी अ गुड ड्रामा, ग्रेट टीम, कैरेक्टर बहुत अच्छा होना चाहिए, स्टोरी शुड यू नो बी समथिंग व्हिच हैज अ मीनिंग. इट शुड नॉट जस्ट बी अ रोमांटिक कॉमेडी और एनीथिंग, शुड हैव अ मीनिंग. और ये मीनिंग वाले ड्रामास हम बड़े गौर से और शौक से देखेंगे. आई विल वेट फॉर इट. मीनिंग के साथ साथ तुमने एक्टिंग के अंदर भी बहुत मीनिंग लेके आई कैरेक्टर्स के अंदर. कुछ लोगों ने समझा कि शायद तुम टाइपकास्ट हो जाओगी बिकॉज तुमने एक आइटम नंबर किया और परफॉर्मेंस की, मगर तुम नहीं हुई. तुमने एक्टिंग के साथ अपने आप को प्रूव भी किया और अवार्ड शो ने स्नब भी किया. डू यू फील दैट यू आर बीइंग गिवन द क्रेडिट दैट यू डिजर्व? इफ द अवार्ड्स एंड एवरीथिंग आर इज सो फेयर, सो आई डोंट माइंड इफ दे चोज समबडी एल्स ओवर मी. Probably the fans voted for somebody else and it's totally fine. It does not mean ki main kisi lihaz se kam hu ya mujhme talent nahi hai. To me what matters is people paying their hard earned money, turning up to the cinemas and watching my movies, not just once but thrice. So many people tell me that they watched the film, unhone 5 dafa dekhi, 8 dafa dekhi. That is what is my award.
That is my reward. और मैं अपने लोगों के लिए काम करती हूँ. I don't work for the awards. I work for the people and they love me. मेरे लिए ये बहुत है. Box office hit, success after success, hit after hit. अभी तक तुम्हारी एक फेल मूवी नहीं आई, which in itself is your win. A great achievement, yeah. इसी achievement के साथ साथ अब तुम्हारा नाम लगता जा रहा है एक ऐसी मूवी के साथ, ऐसी स्टोरी के साथ जो हम सब जानना चाहते हैं, are you doing it or not? बेनजीर भुट्टो के ऊपर एक फिल्म बनने लगी है और हर बंदा कह रहा है कि you are playing बेनजीर. Is that true? That is partly true. I'll be honest. It is happening in the background, हो रहा है, लेकिन वो it is a very complicated subject. और इसमें काफी सारे मसले मसाइल हैं, तो क्या मसले मसाइल हैं? Happen, but it's gonna take some time. होगा? इंशाल्लाह होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए. It's a great story and it needs to be told to people. तुम्हारे साथ एक और great story ये है कि तुम बहुत believe करती हो social causes के अंदर. तुमने सबसे पहले आवाज उठाई जब लोगों ने award show के ऊपर काला पहनना चाहा, तो तुमने पहना. सबसे पहले तुम ने ये हिम्मत की खड़े होके कि कहा कि टाइम्स अप, अब सिचुएशन जरा फर्क है. बहुत से और लोग जो हैं वो इस बैंड वैगन के ऊपर छलांग मार के अपने भी एक्स ग्राइंड कर रहे हैं. डू यू थिंक कि जब तुमने किया था और अब जो है उसके अंदर प्योरिटी ऑफ द मैसेज था वो खत्म हो गया या अभी है? प्योरिटी ऑफ मैसेज कभी जा नहीं सकती. इट इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग इमोशन जब कोई एक बंदी कहे कि यू नो something wrong happened with me. और ये सिर्फ यहाँ नहीं होता, पूरी दुनिया में होता है, बहुत लोगों के साथ होता है, हर इंडस्ट्री में होता है, हर प्रोफेशन में होता है. तो इसको डिनाई कर देना या इसको फेवर कर देना, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं विच कैन बी समबडी कैन डू इट फॉर अ रीज़न और अ मोटिव, बट यू कैन नॉट जस्ट निगलेक्ट द फैक्ट कि इट इज़ हैपनिंग. एवरी वुमन हैव फेस्ड दैट इन देयर लाइव्स, कहीं ना कहीं हरासमेंट फेस की है. And it's, I think it's the right time to speak up about it because लोग इसके बारे में at least सोच तो रहे हैं, इसको serious तो ले रहे हैं, just like other issues. तो I think we are on the right track और बिल्कुल ये होना चाहिए. Time के साथ पता चल जाएगा कि कौन सही है कौन गलत है, but speaking up takes a lot of courage. It does. And anybody who speaks up, I would salute them and I support them. ये सपोर्ट जो तुम्हारी है इज नॉट ओनली वेरी इंपॉर्टेंट बट ऑब्वियसली समथिंग जो हर बंदा देखना भी चाहेगा बिकॉज यू वर द फर्स्ट वन हू स्टूड अप फॉर दिस. ये जो एक नीड है कि सोशल मीडिया के अंदर हम भी एक आवाज उठाएं, व्हाट वुड यू से अबाउट दिस? डू यू नॉट फील दैट इट्स वाटर डाउन द इशू? इट काइंड ऑफ डज. किसी के बारे में भी बुरा कहने से पहले एक दफा सोच लें कि इट कैन हैव एन इफेक्ट ऑन द लाइफ ऑफ द पर्सन. इट्स नॉट जस्ट कि आपको बोलना ही है, ये भी सोचें कि आप बोल क्या रहे हैं. एंड उसी वेव में फिर बहुत सारी चीज़ें अच्छी भी होती हैं तो कुछ चीज़ें बहुत बुरी भी हो जाती हैं, विच इज़ अनफेयर. आई थिंक देयर नीड्स टू बी अ चेक एंड बैलेंस इन दैट डिपार्टमेंट. आई लाइक दैट चेक एंड बैलेंस. इफ अगर देख रहे हैं चेक एंड बैलेंस रखना बड़ा जरूरी है. लास्ट सवाल, उससे पहले कि हम छोटी सी ब्रेक लें, मेहविश हयात इज अ स्टार. मेहविश हयात के ख्याल में हु इज ऑल्सो अ स्टार फीमेल इन पाकिस्तान? Well, there are so many. One. There's Reema, there's Meera. I really like Meera, by the way. And there's so many out there. I really like Saba. I think she's done a phenomenal job. She has. And yes. You're doing a phenomenal job. And phenomenal job ke saath saath, ek actress ko achha phenomenal job karne ke liye usko director ki badi zarurat padti hai. Ladies and gentlemen, Nabeel Qureshi. Nabeel, welcome to the show. Thank you. सबसे पहले मुबारकबाद आपको देनी चाहिए for all the good things that you've done. शुरू आपने बड़े मजे का किया, cooking shows, music videos. यहाँ तक कैसे पहुँचे? शुरुआत जो है वो बड़ी interesting हुई. कभी animated buildings के इश्तेहार बनाए, कभी cooking channel में नौकरी की, कभी non-narrative shows किए, and then you know दिल में चुपचाप film पे काम हो रहा था. फिर my producer Fiza, we are friends like for past almost like 14-15 years. तो उसके पास पैसे थे मेरे पास थोड़ी कहानी थी, तो फिर हम लोगों ने डेवलप किया और इस तरह से जो है वो स्टार्टिंग हुई. थोड़े से ओपिनियनेटर हो, मैंने सुना है लड़ाके भी हो सकते हो, नेपा में थे और वहाँ से लड़के इन लड़के तुम्हें निकाल दिया गया नेपा से? बड़ी रिसर्च की हुई है. हाँ, वेरी गुड. तो व्हाट हैपेंड? डिसिप्लिन का ज्यादा मैं आदी नहीं था नेपा में एक्चुअली, और कह लें मे भी थोड़ा बचपना था उस वक्त. वहाँ पे शायद टीचर्स को लगता था कि मैं किसी काबिल नहीं हूँ, इसलिए उन्होंने निकाल दिया. और वहाँ पे ज़रा मुझे लगता है कि फ़ैन फॉलोइंग ज़्यादा चलती थी, कि जो बच्चे टीचर के फैंस होते थे वो ज़रा ज़्यादा उनको अच्छे कैरेक्टर्स मिलते थे बिकॉज वी यूज़ टू लर्न थिएटर. तो
मैं थोड़ा सा रिबेलियस था, इंसाफ के खिलाफ आवाज जो है ना वो उठा रहा था, तो जो बच्चे ज्यादा सवाल करते थे उनको एक्चुअली निकाल दिया जाता था। और निकाला और उन्होंने देखा कि एक अंडरडॉग, जो तुम अपने आपको पहले कह चुके हो, एक अंडरडॉग पीछे से आया और आगे दौड़ के सबको आगे क्रॉस कर गया। अगर आज उनको कुछ तुम कह सको, तुम क्या कहोगे? मैं कुछ नहीं कहूँगा एक्चुअली, आई थिंक हाँ एग्जैक्टली उनका शुक्रिया कि उन्होंने मुझे निकाला, मे बी नहीं निकालते तो शायद मैं ईजी हो जाता। और सेकेंडली ये कि हर जगह आप जाते हैं कुछ ना कुछ सीखते हैं, सो वहाँ जो मैंने चीज़ें सीखी वो डेफिनेटली मैंने अपनी फिल्म्स में या अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें उधर की सीख से अचीव की हैं। सो ऐसा नहीं है कि मैं जो है वो शोधा हो जाऊँ और बोलूँ कि जी आपने मुझे निकाला था, अब देखे मैं कहाँ हूँ। इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट, मगर ये अचीवमेंट के साथ साथ तुम्हारा एक फार्मूला जो तुमने एक प्रोड्यूसर के साथ काम किया, नो डाउट फैंटास्टिक काम, अभी तीसरी मूवी जो कर रहे हो वो भी उसी प्रोड्यूसर के साथ, चौथी मूवी, ये जो फार्मूला जो है ये विनिंग फार्मूला है इसलिए बार बार या कोई और कंफर्ट है? फिजा और हम लोग जो है वो साथ लिखते भी हैं, नॉट जस्ट के शी इज अ प्रोड्यूसर, वी राइट आवर स्टोरीज आवरसेल्फ, तो एक रीज़न तो ये है। सेकेंडली ये है कि आई कैन बैट कि मुझे कोई और प्रोड्यूसर इतना फ्री हैंड नहीं दे सकता, और आई एम अ डिफिकल्ट डायरेक्टर टू वर्क विद, तो मुझे अपनी भी प्रॉब्लम्स का पता है, तो और मुझे ये पता है कि कोई और डायरेक्टर शायद मुझे उतना फ्री हैंड नहीं देगा, अगर वो अच्छी चल रही है तो उसको क्यों तोड़ा जाए, एक विनिंग कॉम्बिनेशन है, महविश हयात इज ऑल्सो आर यू नो विनिंग कॉम्बिनेशन, अच्छी बात है, चलना चाहिए। तुमने द ग्रेट ओम पुरी के साथ काम किया, इंतकाल कर चुके हैं, मगर व्हाट एन एक्सपीरियंस दैट मस्ट हैव बीन, टेल मी अगर तुमने ओम पुरी से कोई एक चीज सीखी हो तो क्या होगी? ओम पुरी साहब ब्रिलियंट एक्टर तो थे, सब जानते हैं, बट जिस तरह के वो इंसान थे, मैंने कभी भी किसी और एक्टर को इतना अच्छा इंसान नहीं अभी तक पाया, ठीक है, टू बी ऑनेस्ट आई थिंक बहुत ही जबरदस्त इंसान थे, हाई हम्बल, एग्जैक्टली सो लविंग, वो हम जब खाना साथ खाते थे ब्रेक, लंच ब्रेक में, लिटरली अपने हाथों से रोटियां देना टू मी, एंड कोई एक बंदा नहीं आएगा तो नहीं उसको जल्दी बुलाओ, यू नो इतनी केयर कौन करता है, एग्जैक्टली तो वो और ओन एवरीवन ऑन दिस, एग्जैक्टली बहुत और हम्बल बहुत, हम लोग मुझे याद है जब कराची आए हुए थे तो ऑब्वियसली सब उनको जानते हैं पहचानते हैं, तो अक्सर उनको होटल लॉबी से लेके जा रहे होते थे, तो मैं और फिजा और हम लोग जो है वो सब उनको ज़रा प्रोटोकॉल के साथ प्रोटेक्ट कर रहे होते थे कि लोग आएंगे पिक्चर्स लेंगे तो अभी इनको फ़ौरन से क्या कहते हैं शूटिंग पे लेके जाना है, नहीं तो वापस ऊपर जाएं जाके रेस्ट करें, तो पर वो हमें डांट देते थे अगर कोई पिक्चर खींचने आए और हम उसको मना कर रहे हैं तो बोलते थे अरे क्या है आया तो खींचने दो ना, और हमें उल्टा उनके सामने ना डांटते थे, तो वो बहुत अच्छी चीज़ है। सेकेंडली ये कि मेरी फिल्म का साउंड जो है वो इंडिया में होता है, तो मैं जब वहाँ पर गया एक्टर इन लॉ की साउंड पोस्ट के लिए, तो मैं उनके घर गया, उन्होंने अपने हाथ से मुझे सब्जी बना के खिलाई, सो आई थिंक बहुत ही लाइक फादरली फिगर थे मैं कहूँगा, और बहुत अच्छे इंसान, डाउन टू अर्थ, और इस तरह की अब नहीं बनते, मुश्किल है उस तरह के जो एक सर्टेन सेंस ऑफ ठहराव है, एग्जैक्टली, और जो मैं समझता हूँ कि जो सेलिब्रिटीज रगड़ा खा के जो आगे जो बनते हैं उनके अंदर एक सेंस ऑफ ह्यूमिलिटी होती है, वो आज बड़ी मुश्किल है। अभी इस वक्त हर जगह बात है लोड वेडिंग है जी, एक बज है मार्केट के अंदर, एकदम से लोग वापस एक्साइटेड हो गए हैं। उससे पहले क्या पूछें कि क्या होगा, तुम्हारा एक कोट है, वी आर फिल्मी पीपल, वी डोंट जस्ट सिट एंड वॉच फिल्म्स फॉर एंजॉयमेंट, हम वी लर्न फ्रॉम देम, हम लोड वेडिंग से क्या सीखने वाले हैं? बहुत कुछ है जो उसमें सीखने के लिए है, मोहब्बत कैसे करनी है, मोहब्बत कैसे नहीं करनी है, किससे करनी है, और इसमें भी कुछ सोशल इश्यूज हैं, और सोशल इश्यूज हैं बहुत सारे, बड़े बड़े मजे से टैकल किया गया है, व्हिच नोबडी टॉक्स अबाउट। मजे की बात यह है कि चाहे वो एक्टर इन लॉ हो, चाहे वो नामालूम अफराद हो, जो भी बात की गई है वो हो रही थी, एवरीवन न्यू दैट्स हैपनिंग बट नोबडी वाज टॉकिंग अबाउट इट, एंड दे मेड अ फ्रिकिंग फिल्म अबाउट इट, सो आई थिंक ग्रेट क्रेडिट गोज टू देम, क्योंकि वो चीज़ें हैं जो हमें ज़रूरी है कि करेक्शन ज़रूरी है कि हमें कुछ ऐसी मीनिंगफुल चीज़ें, लाइक आई सेड अर्लियर, हमें बहुत ज़रूरत है वो फिल्में बनाने की जिसमें ऑब्वियसली एंटरटेनमेंट तो हो ही हो, वी डोंट वॉन्ट टू वॉच अ डॉक्यूमेंट्री, बट देन अगेन उसमें एक मैसेज हो, इट शुड लीव पीपल विद अ थॉट के यार देखो ये हो रहा है, विद अ रियलाइजेशन, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और तभी मैं इतने साल से कनेक्टेड हूँ विद देम बिकॉज I feel for the subjects that they make. जैसे लोग लोड शेडिंग से परेशान हैं, इसी तरह लोड वेडिंग से भी बहुत सारे लोग हैं जो परेशान हैं, और आई थिंक कोई भी शादी है, कोई भी वेडिंग है, वो एक लोड के साथ ही हो रही होती है, डिफरेंट तरीके के लोड होते हैं, तो उस तरीके के बहुत सारे लोड हैं जो हमने इसके अंदर जो है वो हाईलाइट किए हैं, तो
मजा आएगा आई एम श्योर. मैं बहुत रियल पंजाब है जो कि आप नहीं देख पाते यूजुअली. मैं इवन जब हम शूटिंग के लिए गए हैं अंदर पंजाब के आगे अंदरून, आई वॉज अमेज्ड. क्लीन घर, जो उनका मैनरिज्म है, जिस तरह वो रहते हैं, इतनी खूबसूरत दीवारें, इतनी खूबसूरत एवरीथिंग, एंड वी डोंट शूट दैट नॉट इवन इन ड्रामास. तो वो लोगों के लिए इट विल बी अ ट्रीट टू वॉच द रियल पंजाब एंड द रियल एसेंस ऑफ पंजाब. जो फहद का जो रोल है, इसके अंदर क्या नया है इन दोनों का? आई थिंक दोनों ने अपने लुक्स पे बहुत मेजर जो है वो काम किया है इस फिल्म के लिए. और डायलैक्ट, बिकॉज दे आर प्लेइंग पंजाबी. पंजाबी बोलते हो तो सही. यस, सो देयर इज अ सर्टेन डायलैक्ट. हम बोलते तो उर्दू हैं लेकिन ऑब्वियसली यार देयर इज अ सर्टेन डायलैक्ट. तो उस पे बहुत मेहनत की है. और महवेश ने तो एक्ट एंड लव भी बहुत की थी, बिकॉज उसमें तो गुजराती थी. फारसी एक्सेंट था, गुजराती एक्सेंट था. एग्जैक्टली, तो इस बार पंजाबी था. तो वो बड़ा मजे का चैलेंज था. और ओवरऑल आई थिंक बहुत सादी सी लुक है इसके अंदर, बट आई थिंक कैरेक्टर से आपको प्यार हो जाएगा दोनों से, महवेश से भी, फहद से भी. जिस तरीके का कैरेक्टर है, बहुत ही इनोसेंट सी लुक है और बहुत ही सादा, आम जैसे आप लोगों को देखते हैं, बहुत रियलिस्टिक लुक है एक्चुअली. ज़्यादा मैं कहूँगा ग्लैमरस लुक उस तरह से नहीं, बहुत ही रियलिस्टिक लुक है, सिंपल देसी लुक. और जो गाने की बात है, देयर इज अ ग्रेट वेडिंग सॉन्ग इन इट. किसका? महवेश और फहद ने उसके अंदर बहुत ही जबरदस्त गाया. किसने गाया है? मोहसिन अब्बास हैदर ने. अच्छा, लिखा भी उन्होंने. वाह, बहुत ही जबरदस्त पंजाबी है. मतलब ऐसी पंजाबी है, गाड़ी पंजाबी के मजा आ जाएगा फिर तो. एग्जैक्टली. और जो आई थिंक फहद और महवेश ने जिस तरह से परफॉर्म किया, आई वॉज नॉट एक्चुअली एक्सपेक्टिंग देम टू बी यू नो दैट गुड, बिकॉज इट वॉज अ पंजाबी सॉन्ग. और फहद भी पंजाबी नहीं है, ये भी पंजाबी नहीं है, बट द वे दे हैव यू नो कैरीड देमसेल्फ और जिस तरह से परफॉर्म किया, I really enjoyed it. मुझे वैसे भी जब गाना शूट हो रहा होता है ना, exactly, तो हम लोग मैं बहुत enjoy करता हूँ personally when we are shooting some dance or something like that. इनका खुद भी बहुत दिल चाहता है डांस करने का. He's a fantastic dancer by the way. He can dance really, really well. तस्वीर लगाई, famous हो गए. Post लगाया, business class lounge में है, first class lounge में है. जूता कराया, ये cream ली. Woke up this way, morning eyes. बहुत सी इस तरह की चीजें चलती हैं जो एकदम से इंसान को from obscurity से star बना देती हैं. क्या ये सोशल मीडिया की नीड जो है हमारे स्टार्स के अंदर वही टैलेंट रखती है जो पहले थी, या अब सोशल मीडिया के स्टार्स जो हैं वो तस्वीर के निस्बत स्टार्स बनते जा रहे हैं? बेसिकली सोशल मीडिया हैज हेल्प्ड इन अ ग्रेट वे. इट्स गुड टू स्टे कनेक्टेड विद योर फैंस. आप उनको बता सकते हैं आप इस मुल्क में आप ये कर रहे हैं. इट्स गुड फॉर प्रमोशंस एज वेल. हमें बहुत ज़रूरत होती है सोशल मीडिया की टू प्रमोट. बट एट द सेम टाइम जहाँ तक टैलेंट की बात है और सोशल मीडिया फॉलोइंग की बात है, तो आई थिंक कार्डेशियंस हैव मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स, बट आई स्टिल कैन नॉट अंडरस्टैंड कि वो करते क्या हैं. राइट, सो आई स्टिल हैवंट फिगर्ड आउट व्हाट दे एग्जैक्टली डू. परफ्यूम बनाती हैं, सो कुछ करने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं मेरे ख्याल से. सो फॉलोइंग डज नॉट इक्वेट टू टैलेंट. जहाँ तक टैलेंट की बात है, इट डज नॉट मैटर कि आप सोशल मीडिया पर क्या लगा रहे हैं क्या नहीं लगा रहे. पीपल कैन सी थ्रू इट एंड इन द लॉन्गर रन यू विल सी के इट हैज़ नो मीनिंग. तुमने कभी कोई प्रोजेक्ट लूज किया, कोई ऐसा कोई कैंपेन अपने सोशल मीडिया फॉलोइंग की वजह से कि तुम्हारी कम थी? सच बताओ. आई थिंक दैट वाज अ लेम एक्सक्यूज दैट दे गिव मी, बट इट्स ओके, आई टेक दैट. तो बेसिकली हुआ ये, ये एक्सक्यूज हो चुका है तुम्हारे साथ. अच्छा, एक तो because he knows about it, I cannot deny it because you know about it. But it was a funny incident though, because मुझे नहीं समझ आया कि अगर following पे आप talent को judge कर रहे हैं, so then I think they don't know there. ये हो चुका ना फिर, ये तो मैं कह रहा हूँ, है तो सही ना, हो तो रहा है. But did that make any difference into my life? No, of course it didn't make any difference. मगर मैं कह रहा हूँ, होता है, unfortunate है, मान लेना चाहिए. एक ही दफा हुआ, and then they came back to me with the same following that I had. So, I don't know what the criteria is. Honestly, वही वाली बात जो मैंने आपसे कही कि अगर following को आप talent से equate कर रहे हैं, then they're very short-sighted, I think, and they need to know कि लोगों को क्या चाहिए, लोग बिकता क्या है. Followers, following is something that can be bought. Yes. So how can you judge somebody's talent on the basis of the following, which can easily be bought for $10, for $5, for बल्कि आई थिंक आप पूछना चाह रहे थे कैसे खरीदते हैं, मुझे भी पूछना है वो जरा आएंगे तो इनबॉक्स आते रहते हैं, आप अपना वो प्रोफाइल वेरीफाइड करा लें. बिल्कुल आते हैं, बिल्कुल आते हैं. अरे क्यों कर लें यार, तुम डायरेक्टर हो.
आजकल आप देखें तो फिल्में जितनी बन रही होती हैं उसकी प्रमोशन जो होती है वो एक ती हद तक हो जाती है कि फिल्म से चिड़ होना शुरू हो जाती है. कॉलेज चले गए, स्कूल चले गए, बर्गर पकड़ लिया, चिकन की टांग पकड़ ली, बोलते गए बोलते गए बोलते गए, एक दूसरे के साथ दोस्ती लगाई, यार यो ब्रो यो टाटा पा यू नो या ब्रो ब्रो, एंड मूवी में ब्रो का एक सीन भी इकट्ठे नहीं. व्हेन इज प्रमोशन टू मच प्रमोशन एंड व्हाट कैन वी डू बेटर? एक तो सबसे पहले लोगों को थोड़ा सा समझने की जरूरत है. मुझे मेरा अपना पर्सनल बिलीफ ये है कि आप चाहे जितनी भी प्रमोशन कर लें जितनी भी कर लें, यू कांट एक्चुअली गेट अवे विद अ बैड फिल्म. ठीक है, आपको तीन दिन का एडवांस बुकिंग मिल जाएगा प्रमोशन पे, बट अगर फिल्म में अच्छी पैकेजिंग कर ले, फिल्म में दम नहीं होगा तो वो तीन दिन के बाद आपकी करोड़ों रुपए की प्रमोशन है ना वो फेल है. तो देर इज नो पॉइंट कि उसको आप ओवर प्रमोट कर दें, और ओवर प्रमोट बहुत सारी फिल्मों को हमने देखा है. सेकेंडली ये है कि समाओ जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि जब नामालूम अफराद इन 2014 वी आर रिलीजिंग इट, तो हम लोगों ने ये चीज़ स्टार्ट की थी कॉलेज में जाना. उससे पहले जितनी भी पाकिस्तान में फिल्म्स आ रही थी प्रमोशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं था इतना ज़्यादा. तो वी स्टार्टेड के कॉलेज में जाना है, मॉल्स में जाना है, और फिर वो सब ही चीज़ शुरू हो गई. तो अब एक्चुअली ना हम लोगों को लगा कि यार हम अब कुछ और कर लें यार, ये तो सब ही ये कर रहे हैं. ऑल दीज टैक्टिक्स विल गेट यू 3 days का शो. What matters is the content. Exactly. और प्रमोशन में ये वाला चूरन बेचना छोड़ दें, ये पाकिस्तानी फिल्में जरूर देखें. नहीं भाई नहीं देखें. हाँ. अच्छी फिल्म है तो देख लें. हाँ. चाहे पाकिस्तानी हो, इंडियन हो, ब्रिटिश हो, हॉलीवुड हो, ईरानी हो, कहीं की भी हो, ठीक है, अच्छी फिल्में तो देख लें. ये अपीलिंग के आपके नेशनलिस्टिक प्राइड को अपील करें. यार हर बार इमोशनल ब्लैकमेल करके ना बेचो ना, मतलब कि यार पाकिस्तानी फिल्में देख लो सवाब मिलेगा. अल्लाह के नाम पे दे दो बाबा. अच्छा अल्लाह के नाम के दे दो से मुझे याद आया कि फिल्मों में क्या होता है बहुत ज्यादा, और ये मेरा नेक्स्ट सवाल है, वो एंडोर्समेंट्स होती है कि मेरी बात सुनो मैं तुमसे बहुत नाराज हूँ, सबसे पहले मैं चाय पी लूं, उम्दा टेस्ट, मजे की चाय, so and so, you know what I mean, endorsement endorsement endorsement, मतलब भागती हुई आ रही है, मेरी बात सुन मैं कभी तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊंगी, मगर पहले हाँ. When is endorsement too much endorsement? और आपकी मूवी में बहुत ज्यादा एंडोर्समेंट तो नहीं? नहीं, मेरी फिल्म में एक्चुअली पिछली किसी भी फिल्म से हमारे पास ज्यादा है ही नहीं. एक तो उसके 2-3 रीजन है, मैं बताता हूँ. एक तो ये है कि जब हम पहली फिल्म बना रहे थे नामालूम अफराद, तो उस टाइम पर जो है वो हम लोगों ने एक दो ब्रांड से बात की तो सबको डर लगता था यार नामालूम अफराद ये कहीं पॉलिटिकल फिल्म तो नहीं है, ये आप फलानी पार्टी के खिलाफ तो नहीं बना रहे, तो वैसे ही स्पॉन्सर नहीं आ नहीं मिला, ठीक है ना, अगर चाहते भी. दूसरी बात ये कि एक्टर इन लॉ भी फिर उसी तरीके की फिल्म थी, उसके अंदर भी बहुत सारे सोशल टैबूज और हम चीज़ों को छेड़ रहे थे, तो उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं थी. सेकेंडली ये कि हम लोग कभी भी अपने स्क्रिप्ट को कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, दे हैव ऑल्सो वर्क विद अस. कभी भी नहीं देखा कि हम किसी ब्रांड को जस्ट बिकॉज कि वो हमें अच्छे पैसे दे रहे हैं उनको जबरदस्ती डाल थोप दें कि यार सीन क्रिएट कर लें. एग्जैक्टली, जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, इसी तरह हमारे साथ एक हाथ फिल्म में ऐसा हुआ कि किसी एक ब्रांड ने हमें पैसे नहीं दिए हुए, पर वो चीज़ ऑर्गेनिकली आ रही है तो मैंने जाने दिए बिकॉज मेरा सीन नहीं उससे खराब हो रहा. जैसे एक्टर इन लॉ में एक डायलॉग था, एक कंपनी की टैगलाइन है वो, कि वो बोलता है कि जबकि ये फ्रिज तो रिलायबल है, अब टैगलाइन ऑफ सम ब्रांड, बट आई डिडंट गेट एनी मनी फ्रॉम देम, और ना मैंने वो काटी बिकॉज इट गोज विद माई फिल्म, इट गोज विद द फील ऑफ माई फिल्म. इसी तरह नामालूम अफराद के अंदर एक लाइन थी बेच दे, दैट इज ऑल्सो another tagline of some other brand, but ye cheez ki to main khud gawah hu ki they never compromise on the story or the scene or the because script because wo bad taste mein lagta hai yaar, ya to aap ishtihar banao ya film banao, aap na foreign snap out ho jate hain from the world lecture jab aap movie dekh rahe hote hain, aap ek duniya mein chal jate hain, aap kehte hain yaar ye kya ho raha hai. So aap basically keh rahe hain ki Lord Wedding ke andar meri mutthi mein band hai kuch nahi, nahi hai wo, nahi aane wala. Honesty badi ek achhi cheez hai film ke andar bhi, mera se audience jo aapko dekh rahi hoti hai film wo aapki honesty appreciate bhi karti hai aur wo dikh jati hai, I believe दिख जाता है. बिल्कुल दिख जाती है. People are very smart these days. They cannot sell out हो तो पकड़े जाते हो. इसी honesty के ऊपर मैं आपको अब कुछ सवाल पूछूंगा. अगर मैं ये movie का नाम लूं, आप एक word में क्या कहेंगे इस movie के बारे में? पंजाब नहीं जाऊंगे. Overrated. Overrated. What the heck? हाँ, ठीक है. That is my opinion. Cake. I have heard great reviews about it and I'm gonna watch it in a couple of days. बालू माही. मैंने देखी नहीं है. बुराई सुनी है. To be honest. Actor in law. Phenomenal piece of art. Varna. I'm a fan of Trip Saab, par is par unhone mujhe thoda sa disappoint kiya. Kis cheez pe disappoint ho sabse zyada? Content pe, to be honest. Content mujhe itna maza ka nahi laga. Main I was expecting ke Trip Saab ki teesri film hai aur dono pichli film mujhe behad pasand hai. Par is par unfortunately. Fair enough. Bol. I haven't watched it but great movie. Abhi tak uske dialogues logon ko yaad hai, uske 2-3
जो बहुत फेमस डायलॉग्स हैं एंड दैट रियली मींस के इट हिट द ऑडियंसेस हियर एंड दैट्स अ सक्सेस दैट इज अ सक्सेस लाहौर से आगे पिंडी गुड enough said enough said enough said वार द फर्स्ट brilliant action movie that we made in Pakistan Rangreza Rockstar ka jo gaana hai kun faya kun se pehle aata hai Rangreza nahi Rangreza the movie Rangreza the movie wo mujhe lagega Reza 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 Mahimir I haven't seen it but mujhe dekhni hai I really want to watch Binroy kaun si wali wahi wali वही वाली ना याद है ना द ड्रामा वाज मच बेटर आई थिंक आखिरी मूवी दोनों के बारे में पूछूंगा मेहर निसा वी लव यू नहीं देखी मैंने देखी है आई थिंक उसकी पहली वाली फिल्म ज्यादा बेहतर थी इसमें क्या हल था एक ये कि अगर मैं मोहल्ले की सफाई करना चाह रहा हूँ तो मेरे अब्बा मुझसे नाराज क्यों होंगे सफाई तो अच्छा काम है दूसरी बात यह कि चले सफाई तो कर दी तो शलवार कमीज पहनना क्या बुरी बात है नहीं बहुत अच्छी बात है ना बहुत अच्छी तो एकदम से लोग जब सफाई की तो सब लोग पैंट शर्ट में आ गए उन्होंने सलवार कमीज उतार दी तो इसका मतलब ये कि सलवार कमीज एक्चुअली गंदगी का एक हिस्सा है अगर आपने साफ करना है तो सलवार कमीज भी उतार दें सब लोग जो है वो कोट पैंट पहन लें तो एकदम से लगेगा इलाका साफ है अकबर वेलकम टू द शो अकबर चौधरी इज स्टैंड अप कॉमेडियन यस आप ब्रांडेड कंटेंट भी बनाते हैं ब्रांडेड कंटेंट और रेगुलर कंटेंट के बीच में क्या फर्क होता है मुझे कुछ बताएंगे थोड़ा सा ही फर्क है ब्रांडेड कंटेंट में थोड़ी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस होती हैं जैसे कि पैसे भी ज्यादा होते हैं पैसे मिलना उससे चूल्हा जलता है रिस्ट्रिक्शंस इन द सेंस के ये कह सकते हैं ये नहीं कह सकते वेयर एज अपना जो कंटेंट होता है एज वी ऑल नो एग्जैक्टली देयर इज नो नथिंग बाइंडिंग यू व्हाट बाइंड्स यू टू जो कंटेंट बनाते हो व्हाट बाइंड्स यू बिसाइड्स ब्रांडेडनेस सोशल रिस्पांसिबिलिटी definitely but I wouldn't say that is binding in a negative way as a comedian as people who do satire ya koi bhi banda jiski koi social responsibility ya thodi reach hai to zimmedari se baat karna to I think hum sab ka banta hi hai kisi ke upar zyada zor dalte ho ki ye banda mujhe zyada pasand hai ye actor mujhe zyada pasand hai ye cheez mujhe zyada pasand hai to iske bare mein zyada bolunga aur ye banda mujhe khaas ko theek nahi lag raha to uske bare mein hum hi usko passes uth deta ha ha definitely bias बायस तो सब में होता है आई एम ओनली ह्यूमन लेकिन एज कॉमेडियंस आई थिंक हमें ज्यादा चीजें ना पसंद होती हैं जिस वजह से कॉमेडी करनी पड़ती है एक्ट्रेसेस में सबसे ज्यादा कौन कम पसंद है ये जो बहने हैं ना मावरा उर्वा मावरा उर्वा दे डू वियर्ड थिंग्स यार इनको फॉलो करते हैं आप बिल्कुल क्या आप अगर इनके बारे में इनकी सोशल मीडिया के बारे में एक चीज चेंज करना चाहें या एडवाइस देना चाहें क्या एडवाइस देंगे ना हमें प्रमोट करें ताकि आप भी फेमस हो अब मुझे आप बता दीजिएगा I'll make a post about you. क्या इनका ओपिनियन जो है तुम्हें मैटर करता है जो सोशल मीडिया में जो होल है लोग हैं does that make a difference? एक तरह से it works for people, but at the same time, जो सोशल मीडिया ब्लॉगर्स हैं in a way they call themselves influencers, which they are to an extent. But होता ये है कि they think कि उनके पास they have the power to make or break somebody. which is very dangerous for anybody who's working really hard to usme jab is tarah hota hai especially paid content somebody pays an xyz blogger they will write whatever you want them to write but wahan pe journalism bahut affect hota hai badly affect beshak and authenticity bhi affect hoti hai bloggers ka journalist hain kehte to yahi hai ek sawal pooch raha tha inse movies ke bare mein badi movies ke unhone comment diya kuch unhone kaha kuch overrated hai kuch unhone kaha unhone dekhi nahi kuch unhone kaha रंगरेजा का रेजा रेजा हो गया बहुत मजे के कमेंट्स थे एक मूवी जो मेरे दिमाग में एकदम से आई जिसके बारे में आप तीनों से मैं पूछना चाहूंगा वो थी नामालूम अफराद 2 वो कैसी लगी ओवररेटेड बिग इन कैप्स ओवररेटेड ये तो मुझे पहले पूछ लेना चाहिए था बहुत ही मजे का जवाब था आपको कैसी लगी थी आई हैव नॉट सीन उसमें ये नहीं थी ना इसीलिए हैज नॉट सीन बट उसका ट्रेलर देखा था एंड आई वुड एग्री विद यू गाइस उससे यही लग रहा था विद यू गाइस यू गाइस एग्री विद यू क्योंकि बेसिकली तुमने तो कुछ कहा नहीं मैं कहता हूं भी साथ ही फंस गया हां Do you know he's the director of that? Oh. Okay. It's okay, not everyone is proud of their work. Oh.
That, my dear friend, is the golden line of my entire season. Not everyone is proud of show ke bhi zinde should be proud. I know, I mai bhi badi unse collections karta hu. Yaar teri movie badi achhi thi. It was a very nice movie. I watched it. I went with Nabeel and watched it. But since he called my movie overrated, I think I should also be very honest over here. Honesty is good. Honesty is very good. एक साइबर बुलिंग बहुत शुरू हो चुकी है हर बंदे का एक दे आर क्रुसेडर्स ऑन द कीबोर्ड कमेंट पास करेंगे कुछ कमेंट्स होते हैं वो बहुत बिलो द बेल्ट होते हैं ये साइबर बुलिंग किस तरह रुक सकती है या किस तरह कंट्रोल हो सकती है एंड इसके डैमेजेस क्या आपको हैं पीपल थिंक इट्स देयर बर्थ राइट टू कमेंट व्हाटएवर दे वांट टू एंड दे हैव अ लॉट ऑफ टाइम ऑन देयर हैंड्स टू डू दैट उससे होता ये है कि इनिशियली शुरू में आई यूज टू गेट अफेक्टेड बाय आई यूज टू गेट मैड एंड एंग्री बट देन आई रियलाइज दैट आइदर दे वांट टू बी मी और दे नीड टू एक्चुअली हैव अ डीपर लुक इनटू देयर ओन लाइव्स एंड फाइंड आउट कि वो हेट्रेड कहाँ से आ रही है आई एम श्योर इट्स समथिंग लैकिंग इन देयर ओन लाइव्स दैट इज़ व्हाई दे कांट स्टैंड कि किसी और के पास वो सब चीज़ें सो आई थिंक Instead of writing something, because they would make it a point and hide behind anonymity, मेरे मुंह पे आके बोले ना सामने। बहुत अच्छा एक view है आपका ये आप उस बारे में कुछ कहेंगे cyberbullying के बारे में आपके साथ होती है? मुझे तो social media actually पसंद नहीं है हम लोग आपस में I think बैठ के बहुत और बातें करते रहते हैं I think पाकिस्तान में तो ban हो जाना चाहिए एक social media और secondly ये camera वाला phone. कैमरा ये दो चीजें जो पाकिस्तान से बंद होने चाहिए बिल्कुल एवरीबॉडी हैज हम लोग एकदम सही हो जाएंगे तरक्की याफ्ता मुल्क हो जाएंगे वापस एक्चुअली टू बी ऑनेस्ट बिकॉज़ आई थिंक फोन कंपनियों का ना कि यू नो कैपको का स्पोंसर कंपनी के पास कोई कैमरा हो वो आई मीन नाराज हो के आपको पता चला कि आपको अनबॉक्सिंग के मौका ही ना मिले अनबॉक्स वो भी तो होता है ना हां बड़ा जरूरी है अनबॉक्सिंग खत्म हो जाना चाहिए बिकॉज़ टू मच बकवास इज गोइंग ऑन नाउ ऑन सोशल मीडिया पहले बड़ा बेहतर था सोशल मीडिया आपको बहुत ही सब कुछ नकली हो गया समझ में नहीं आ रहा टीवी पे पहले कम आपको किसको यकीन करेंगे इसके ऊपर ना यकीन करेंगे आप क्या कहेंगे साइबर बुलिंग के बारे में मैं महविश से इत्तेफाक करूंगा ये सारे लोग हैं बहुत फारिग टाइम है जिनके पास अब अक्सर अजीब कमेंट आते हैं जिनका कोई सर पैर लाइक बिल्कुल ही अजीब अभी थोड़े दिन पहले एक वीडियो पोस्ट की थी मैंने विद सम ब्रांड क्यों रो रहा है ये कमेंट में आ रहा है गुलाम आवाम एंड इट हैज नथिंग टू डू विद व्हाट आई हैव डन तो एक इरिटेशन है बट ऑन द अदर हैंड कि यू कांट प्लीज एवरीवन राइट हर किसी को तो खुश नहीं कर सकते तो दिस इज जस्ट सर्व्स एज ट्रैफिक ऑन योर पेज और योर एवेन्यू ऑफ सोशल मीडिया बट इट्स फाइन इट डजंट अफेक्ट यू अगर आपको कोई कमेंट लिख दे दे शुड नॉट लेट यू ब्रिंग इट डाउन एब्सोल्युटली कोई फर्क नहीं पड़ेगा इवन मुझे लगता है सोशल मीडिया से बहुत सारा चीजों का चार्म भी खत्म हो गया लाइक फॉर एग्जांपल पहले अगर आप किसी एक्टर के किसी स्टार के फैन होते थे अगर वो आपको कहीं दिख गया है तो वो आपके लिए बहुत बड़ी चीज होती थी अभी क्या हो गया इजीली एक्सेसिबल आपको इसकी फिल्म अच्छी नहीं लगी आप गए आपने इसको ट्वीट मारा हुआ है क्या बकवास फिल्म बनाई है निकल यहाँ से मतलब या उस आदमी की जो उसने अपनी इतनी मेहनत करके इतना ऊपर पहुंचा आपने दो रुपए में उसकी इज्जत जो है ना वो ट्विटर पे नीलाम कर मिस्ट्री खत्म हो गई है तो वो चार्म खत्म हो गया है कि यार मैं इसको किसी तरीके से बात कह दूं आई एम श्योर पहले टाइम पे लोग खत लिखते होंगे किसी बड़े एक्टर को और अगर वो जवाब लिख के भेज दे जैसे सुना है कि बहुत सारे कोई बड़े एक्टर थे जो खुद पेन से लिख के जवाब देते थे तो वो चीज़ों की बहुत वैल्यू है तो अब वो आई थिंक वो चीज़ खत्म होती जा रही है हर चीज़ मगर इसके साथ एक पॉजिटिव चीज पे जो मैं कहूंगा कि कुछ लोग तो ऑब्वियसली कहेंगे मगर मैं समझता हूँ कि फिर भी नेगेटिविटी से ज्यादा अभी भी पॉजिटिव लोग ज्यादा हैं और जो आपको प्यार देते हैं वो थोड़े से ही है वो थोड़ी सी पर्सनालिटी है एंड आल्सो इवन देन दे हाइड बिहाइंड एनोनिमिटी लाइक दे डोंट इवन हैव द गट्स टू बी प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहां लोग प्यार जो है ना या पॉजिटिविटी थोड़ा डर के स्प्रेड करते हैं नेगेटिविटी तो मेजोरिटी में है और नाम शाम हो तो फिर भी पता चल जाता है जब पता चलता है कि कोई पोस्ट लिखा हुआ है रावलपिंडी की पिंकी तो यू नो दैट देयर इज समथिंग रॉन्ग इसके अंदर तो डेफिनेटली ये रावलपिंडी की पिंकी कौन है और इसकी जीरो तस्वीर क्यों है व्हाई वुड यू टेक रावलपिंडी की पिंकी की बात को आप सीरियस कैसे ले सकते हैं बड़ा अच्छा आपने कहा जिंदगी की चीजें क्या सीरियस लेनी चाहिए क्या नहीं सीरियस लेनी चाहिए तो बहुत अच्छी तरह जानती हो तुमने अपने करियर के अंदर प्रूव किया हाउ डज मेविश ऐड फ्लेवर इनटू हर लाइफ By working for the causes that I believe in, I think I have a responsibility on my shoulders. With greater power comes greater responsibility. So, jo maqam mujhe Allah ne diya hai, if because of that I can affect even one life,
then I think मेरे ज़िंदगी का मकसद पूरा हो जाता है. And through my job, through my work, I affect numerous lives. And I hope I bring a positive change into it. I don't believe in just sitting in the comfort zone of my TV lounge or drawing room and just tweet about something. I want to go get my hands dirty, go get the work done. And that is what I've been doing. And inshallah, inshallah, as far, as long as I can make, bring difference, a nice change into people's life. If I can inspire them, I think my all my hard work is paid off. How do you bring purity into your life? अगर आप अपना काम ऑनेस्टी के साथ करते हैं तो प्योरिटी जो है वो उस तरह से आ जाती है. सो हाँ, आई थिंक सिंपल इज दैट. काम सच्चा करते हैं इंसान, अपना काम भी ऑनेस्टी से कर लेना तो ये भी बड़ी बात है. हाँ, बिल्कुल सही कह रही हो. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो. आपके जो कंटेंट होता है, पेड हो या ना हो, इट्स वेरी फनी. बहुत अच्छा काम करते हो. तुम्हारे पास भी यही ताकत है, तुम वो चीजें उठाते हो जो हम लोग सोच रहे होते हैं मगर हमारे पास दम नहीं होता कहने का. और आप हमें वो रंग दिखा देती हैं, वो चेहरा दिखा देती हैं, वो डाइवर्सिटी दिखा देती हैं जिससे हम देख के कहते हैं वाह, हमारे पास भी एक बहुत बड़ा स्टार है. आपकी लोड वेडिंग, उसमें मैं नहीं था तो I'm sure इतनी बड़ी हिट नहीं हो सकेगी. मगर क्योंकि क्योंकि गाने इतने अच्छे हैं, नहीं मजाक कर रहा हूँ, क्योंकि आप इतने अच्छे हैं, क्योंकि आप इतनी अच्छी हैं और क्योंकि मूवी इतनी अच्छी लग रही है. हाँ, I hope it's a big hit. We'll go watch it together. मैं तो देखने आऊंगा. Definitely. और जहां मुझे लगा कि मैं आगे बैठाऊंगा तुम्हारे, और जहां मुझे लगा कि ये सीन मैं बेहतर कर रहूंगा, मैं इसे हाथ ऊपर करूंगा. ठीक है, तो थ्रू आउट द मूवी मेरा हाथ इस तरह ऊपर जा रहा होगा. मगर हाथ ऊपर करते करते मैं आपको सलाम जरूर करूंगा. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस. ये थे हमारे स्टार्स, ये थे हमारे जहां हमें ओपिनियंस लेके आते हैं आप तक. मगर सबसे ज्यादा जरूरी ये है कि उन्होंने एक ही चीज की सब ने, कि ऑनेस्टी. ऑनेस्टी अगर काम के साथ है तो काम बहुत अच्छा है. लोड शेयरिंग हो या लोड वेडिंग हो, आवाम दोनों से परेशान है. आवाम दोनों से परेशान है मगर आवाम खुश हो सकती है एक अच्छी मूवी से, एक अच्छी आवाज से और अच्छे स्टार से. टेक केयर योरसेल्फ एंड टेक केयर ऑफ ईच अदर. गुड नाइट. To watch another exciting episode of Telenor Presents Tonight with HSY, subscribe to Telenor Pakistan's YouTube channel.